इस बदलते मौसम में अगर आपको खांसी जुकाम से कोई चीज़ बचा सकती है तो वो है ये सिरप, जिसे आप बच्चों या बड़ों को किसी को भी दे सकते हैं गर्म पानी में 1 चम्मच घोलकर। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले 1 कप पानी में हम 1 चम्मच गुड़ या फिर शक्कर डालेंगे और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे काला नमक, सौंठ का पाउडर, अजवाइन, काली मिर्च और छोटी इलायची का पाउडर और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसकी क्वांटिटी हाफ़ नहीं रह जाती और इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में 1 हफ़्ते तक।